नमस्कार, आप देख रहे हैं आर हिंदुस्तान न्यूज़। आनंद सक्सेना के साथ कानपुर देहात से संवाददाता अजय तिवारी की रिपोर्ट। कानपुर देहात में आज बंजारा समाज की महिलाओं ने मुख्य विकास अधिकारी कार्यालय पहुंचकर शिकायती प्रार्थना पत्र देते हुए आरोप लगाया है कि ग्राम प्रधान एवं ग्राम पंचायत अधिकारी के द्वारा अपात्रों को पैसे लेकर के आवास आवंटित किए गए हैं। जांच कराकर कार्रवाई किए जाने की मांग की गई है। जानकारी के अनुसार कानपुर देहात के राजपुर गौरी हसनपुर के बुधेड़ा निवासी बंजारा समाज की महिलाओं ने आज जिले के मुख्य विकास अधिकारी कार्यालय पहुंचकर शिकायती प्रार्थना पत्र देते हुए आरोप लगाया है कि ग्राम प्रधान नीरज बाबू एवं ग्राम पंचायत अधिकारी आशीष पटेल एवं क्षेत्र पंचायत सदस्य हरनाम सिंह के द्वारा अपात्रों से पैसे लेकर आवासों का आवंटन किया गया है, जबकि पात्र लोगों को आवास आवंटन नहीं किए गए। जांच कराकर कार्रवाई किए जाने की मांग की गई है कि इस दौरान रजनी देवी, कमला, सरोज, नैना, पिंकी, पूजा देवी, भूरी देवी सहित अन्य महिलाएं भी उपस्थित रहीं। फिलहाल आप सुरक्षित रहिए, जुड़े रहिए आर हिंदुस्तान से। नमस्कार। मेरा नाम नैना देवी है। नैना कहाँ से आई हैं? बुधेड़ा हसनपुर से। क्या समस्या थी कि आज विकास भवन शिकायत करने आए हैं? सर, हम लोगों के पास कॉलोनी नहीं है और जिनके पास मतलब घर भी नहीं है रहने को, तो हमारा लिस्ट में नाम आया था कि कॉलोनी हमारे लिए आ गई थी, नाम आ गया था लिस्ट में, तो हमसे रुपए मांगे गए कि रुपए दो और तुम्हें कॉलोनी दिलाएंगे। हमारे पास पैसे नहीं थे, हमने नहीं दिया। जिनके पास पैसे थे और 2-2 मंजिल की बिल्डिंग बनी थी, उनको कॉलोनी दे दी गई, उनसे पैसे ले लिया गया। प्रधान और सेक्रेटरी की मिली भगत से उन लोगों को कॉलोनी दे दी गई और हमारे बच्चे सर्दियों में। पैसे किसने मांगे थे आपसे? प्रधान और सेक्रेटरी ने मांगे थे। कितने रुपए मांगे गए? 20,000 रुपए मांगे थे हमसे। तो आपने पैसे दिए? नहीं, हमारे पास थे नहीं तो हमने नहीं दिए। हम बच्चे ही पाल रहे हैं बड़ी मुश्किल से, वही बहुत बड़ी बात है। बताओ हम क्या करें, हमारे बच्चे सर्दियों में मर रहे हैं, जाड़े में घर नहीं है रहने के लिए, कहाँ जाएं हम छोटे छोटे बच्चे लेके। गाँव का और अल्लाह बताओ बच्चों को हम कहाँ लेके जाएं, छोटे छोटे हमारे बच्चे हैं, बच्चे हमारे भूखे से मर रहे हैं, हम जैसे तैसे उनका पेट पाल रहे हैं। तो हमें कॉलोनी दिलाई जाए। हमें साथ से आए हैं कि शायद हमारा यहाँ पे सुनवाई हो कुछ और हमको कॉलोनी दिलाई जाए। रजनी देवी। रजनी कहाँ से आई हैं? बुधेड़ा डेरा बुरी हसनपुर। क्या समस्या थी आज विकास भवन शिकायत करने आई हैं? हमारे पास मतलब ना घर है ना मकान है, कुछ भी नहीं है। सब लोगों के पास बिल्डिंग है, उसको कॉलोनी दी गई है। हम लोगों के पास कुछ भी नहीं है घर रहने को, और कॉलोनी आई हुई तक कटवा देते हैं। और जिसे सेक्रेटरी और प्रधान के मिलकर वो लोग पैसे लेते हैं, और गांव का नाम सिंह है, वो भी 20-20 हज़ार रुपये लेके उन लोगों को कॉलोनी। हमारे पास है नहीं, हम कहाँ से पैसे दे सकते हैं।